जैसे श्वास को अपन ने ऐसे भरा, स्ट्रेच, हाथों को ऊपर खींचो खींचो और श्वास को भरते रहो, इसलिए वो हनुमान मुखासन लगाया। जब श्वास को भरना है तो ऊपर स्ट्रेच करना है, और जब श्वास को खाली करना है उस समय चौपाई का जाप करते समय ऐसे ऊपर से वापस खींच करके लाओ, बस धीरे धीरे ऐसे छोड़ दो यहां तक पूरा खाली, फिर वापस स्ट्रेच स्ट्रेच श्वास को भरते हुए। फिर ऐसे देखो, एक बार ऐसे, ये हाथ पे हाथ, लेफ्ट या राइट को रोको, लेकिन पहले लेफ्ट पे राइट को रखा ऐसे, श्वास को भरा ऐसे, पूरा स्ट्रेच, ये पूरा पीछे पीछे ऐसे गर्दन के साथ। हमें 500 ml ही 4500 ml प्राणवायु चाहिए अंदर, उसके लिए पहले स्पेस चाहिए, जगह तो चाहिए ना, वरना वो आएगी कहां, समाएगी कहां। उसके लिए खोलो इनको, स्पेस बढ़ाओ, स्ट्रेच करो, स्ट्रेच ऐसे। पहले अपने ऊपर किया, फिर ऐसे ऐसे भी गर्दन नीचे, थोड़ी गर्दन को ऐसे, तो हमारा ये अपर बैक प्लस की प्रॉब्लम। अक्सर लोगों का ये अपर बैक, महिलाएं किचन में काम करती हैं, आईटी वाले भाई बहन कंप्यूटर में, आजकल तो हर आदमी मोबाइल पे ऐसे देखता रहता है, ऐसे देखता, उसको पता ही नहीं लगता अरे मेरी तो ये गर्दन दुखने लगी, मेरा ये अपर बैक, मेरे सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस की प्रॉब्लम हो गई। वो क्या ऐसे झुकेगा, ये करो सीधा, ये ठीक हो जाएगा। श्वास को देखो, यह हाथ है, श्वास को भरो,
ख्वास को खाली करते हुए नीचे से ऐसे राउंड रोटेट करो हाथों को ऐसे ऐसे। चौपाई का घूमना अंदर से ऐसे आनंद भाव के साथ सहजतापूर्ण आनंद का असर प्रभाव होना चाहिए अपने में, अपने पे कोई दबाव नहीं, बिल्कुल सहजतापूर्ण फ्री माइंड। इसको निर्विचार कर दो, ये निर्विकार हो जाएगा। माइंड को निर्विचार न्यूट्रल पोजीशन में करो, इसको फ्री करो। देखो इस चेहरे को भी रोटेट करो साथ साथ में, जैसे अपने इसको कर रहे हैं ना, ऐसे देखो। थोड़ा सा पॉइंट्स को रिलैक्स कर लेते हैं बीच में, थोड़ा सा, फिर ये स्कंद क्रियाएं हमारे शोल्डर्स को रोटेट करते हैं, ये पूरा एरिया खुल जाता है।
क्रिया को विथ लॉन्ग ब्रीथ, लंबा श्वास, हनुमान मुखासन कंपल्सरी है हर क्रिया के साथ। ये दो बात पक्की रखिए, हनुमान मुखासन लगा के रखना है, लंबा श्वास भरते रहना है, गुनगुनाते हुए छोड़ते रहना है, और उसके साथ जो भी अपन क्रियाएं कर रहे हैं उनको जोड़ते रहना है बस, और इस मार्ग पे दौड़ते रहना है। इतना ही काम है, करो। हाथों को ऐसे जोड़ते हुए फिर अंदर से घुमा करके ऐसे बाहर, श्वास को भरो, पूरा स्ट्रेच करो। ये हाथ है ना, ये कंधे कानों के पीछे जाने चाहिए ऐसे। सोच समझ ले रे मन मूर्ख, कानों के पीछे पछताएगा। सोच समझ ले रे मन आखिर में पछताएगा। क्या लेकर ऊपर स्ट्रेच कैसे करना है, ऐसे करके पूरा स्ट्रेच किया, लंबा श्वास भरो, नीचे दबाओ, फिर इधर खींचो, ऐसे खींचते हुए ऐसे लाए ना, यहां ऐसे किया, लेकिन इसके बाद में इसको ऐसे यहां पूरा श्वास खाली कर दो, फिर वापिस श्वास को भरो, पूरा भरो, खाली करो, गुनगुनाते। कोई ना तेरे कोई ना तेरे साथ चलेगा, काल तुझे ले मैं आपको स्पेशली प्राणायाम के साथ भस्त्रिका प्राणायाम, दीर्घ श्वसन क्रिया का आनंद लेते रहो, और साथ साथ में अपर बैक, मैं कह रहा हूं बॉडी का अपर पार्ट, बैक एंड फ्रंट कंप्लीट क्लियर कर लो,
पूरी रुकावट, थकावट, कोई भी स्वास्थ्य के संबंधित गिरावट कंप्लीट को क्योर करो धीरे धीरे। और कोई अनावश्यक स्ट्रेस नहीं लेना और अनलिमिटेड स्ट्रेच भी नहीं करना। जितना आप कर सकते हो उतना करो। आपकी ये गर्दन का खिंचाव, ये कंधों का खिंचाव, ये बैक का, ये कभी सीना खींचता है, कभी ये खींचता है, कभी वो, कभी ये सब ठीक हो जाएगा। प्राणायाम अति आवश्यक है। यदि ब्रीथ लॉन्ग नहीं तो ठीक नहीं होगा। आप ये खींचो, वो खींचो, वो खींचो, आप बार बार फिजियोथेरेपी करवाते रहो, इधर दबाया, उधर दबाया, ये किया। अरे ये तोड़ना मरोड़ना ठीक है, परंतु हमारे पास प्राण शक्ति होती है ना, तो शरीर को यूं यूं कैसे करके घुमा सकते हैं। प्राण शक्ति कमजोर हो जाएगी तो हिलेगा ही नहीं। तो इसको चलाने के लिए, इसको गति देने के लिए शक्ति की जरूरत है, और शक्ति सबसे बड़ी प्राण शक्ति है। और प्राण शक्ति प्राणायाम से प्राप्त की जाती है। दूसरा कोई रास्ता नहीं, इसके लिए कोई ऑप्शन है ही नहीं। आपका घुमाना, आपका बोलना, ये वो कितना होता है कम ज्यादा, चिंता छोड़ो। प्राण शक्ति के साथ जोड़ो, सौते ही होने लग जाएगा। इन क्रियाओं के साथ प्राण शक्ति जोड़ो, देखो चमत्कार। अंतिम साथ निभाएगा, क्या लेकर तू आया जग में, ऐसे क्या लेकर तू। ये दोनों हाथ ऐसे घुटनों पे रखा, ऐसे अब देखो मैं क्या घुमा रहा हूं। अपन गड़बड़ क्या करते, ऐसे घुमाना तो ऐसे देखो, और घुमाने क्या लग जाते गर्दन को। गर्दन के समय पे गर्दन घूमनी चाहिए, फेस के समय पे फेस घूमना चाहिए। कैसे? मौका मिला है तो ऐसे कुकमेश्वर कर लो थोड़ा। जैसा तू आया जग में वैसा ही तू जाएगा, मुट्ठी बांध के आया जग में हाथ पसारे जाएगा, बाद में प्यारे। हमने ये स्कंद संचालन की क्रियाएं की, कंधों को घुमाने के लिए यहाँ की। अब गिरवा संचालन,
दीर्घ प्राणायाम के साथ। प्राणायाम तो परम है, प्राणायाम सर्वश्रेष्ठ कर्म है, सृष्टि का सबसे महा पावन पवित्र परम धर्म है। इससे बड़ा कोई कर्म नहीं है। प्राणायाम प्रथम, क्योंकि प्राण फर्स्ट है, प्राणों से ही जीवन है। प्राण योग लाइफ, प्राण वियोग लाइफ का एंड। प्राण योग, जीवन में प्राण योग से ही लाइफ स्टार्ट होती है, और जिस दिन प्राण का वियोग हो जाता है उस दिन लाइफ का एंड हो जाता है। इसलिए प्राण के साथ प्राणायाम अति आवश्यक है, अति आवश्यक। आग में जलाएंगे तेरा दिलों का, तेरा मातम मनाएंगे। बाद में प्यारे पछताएगा जब पिंजरे से पंछी निकल जाएगा, जब पिंजरे से पंछी निकल जाएगा, पिंजरे से पंछी निकल जाएगा, जब पिंजरे से श्वास को पूरा भरो, स्ट्रेच। अब खाली करते हुए गुनगुनाते हुए हनुमान सुमिरन कर ले, राम जी का नाम प्यारे घट में धर ले। हो राम नाम का सुमिरन कर ले, राम जी का नाम प्यारे घट में धर ले, राम जी का नाम प्यारे। धीरे धीरे यथाशक्ति जितना कर सकते हो उतना करो। सामर्थ्य शौते ही बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा। जब पिंजरे से पंछी निकल करते रहो, करते रहो। जय विधि, जय, चलते रहो। कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं, बाद अमृत पिलाया। कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं, बाद अमृत पिलाने से क्या फायदा। कभी गिरते हुए को उठाया नहीं, बाद आस देखिए से क्या यहाँ पूरा श्वास भरो। कंप्लीट किया। धीरे धीरे श्वास को गुनगुनाते छोड़ते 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 कंधों को हाथ ये पोजीशन, इस पोजीशन में हाथ, ठीक है। श्वास को पूरा भरो। हनुमान मुखासन साहब पूरा भर लिया। फिर गुनगुनाते छोड़ते धीरे धीरे गर्दन को ऐसे मोड़ो मोड़ो मोड़ो। लिमिटेड मोड़ना, ज्यादा मत मोड़ना। इसको तोड़ना नहीं है, गर्दन को तोड़ना नहीं है, सिर्फ मोड़ना ही है। जितना मोड़ सकते हो उतना ही मोड़ना। ज्यादा मोड़ दिया दर्द होने लग जाएगा। ऐसे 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 इस कंधे के कान को टच कर लो और रोको यहाँ पे। जैसे अपन ने यह श्वास भरा था ना,
छोड़ते हुए जाएंगे, छोड़ते गुनगुनाते कभी माँ बाप की सेवा की ही नहीं, सिर्फ पूजा करवाने से क्या फायदा, कभी यहां पूरा खाली कर दिया। अब श्वास को भरते हुए उठाओ गर्दन को। मैं तो सत्संग गई, गुरुवाणी सुनी, गुरुवाणी को मैं तो सत्संग गई, गुरुवाणी सुनी, गुरुवाणी को सुनकर दया ना करी, जन्म मानव का लेकर दया ना करी, फिर मानव कहलाने से क्या फायदा, कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं, बाद से क्या फायदा। यहां मैंने भरा, यहां श्वास को किया मैंने जब तप किया, गुनगुनाते हुए गर्दन को लेफ्ट में से धीरे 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 इसको रोटेट मोड़ा, जितना ये कंधे से रहने चाहिए। मैंने दान किया मैंने जब तप किया, यहां भर करके छोड़ते हुए यहां पहुंचा, श्वास फिर भी बचा तो यहां होल्ड करके फिर श्वास को पूरा खाली किया। आराम से यहाँ पे रोका, रोक करके जब पूरा श्वास यहाँ पे खाली हो गया, फिर पूरा श्वास भरते हुए आगे। कैसे? मैंने वेद पढ़े, मैंने शास्त्र पढ़ते हुए ख्याल आ गया, मैंने वेद पढ़े मैंने शास्त्र पढ़े, शास्त्र पढ़ते हुए ख्याल आ गया, मैंने ज्ञान किसी बांटा नहीं, मैंने ज्ञान किसी को बांटा नहीं, फिर ज्ञानी कहलाने से क्या फायदा, कभी प्यासे को पानी फर्स्ट यहां भरा, खाली करते हुए यहां तक गए, यहां होल्ड किया, पूरा खाली,
फिर भरते हुए यहां तक आए, पूरा भरा, फिर इधर जाते समय पूरा खाली कर दिया, यहां तक, यहां आकर के पूरा खाली किया, होल्ड करके वापस भरना शुरू किया, भरते हुए यहां तक आए, खाली करते हुए यहां तक गए, यहां से भरा, भरते हुए यहां तक आए, यहां से खाली करते हुए यहां तक, ऐसी क्रिया करनी है। श्वास हर बार मुखासन के साथ पूरा भरो और लेफ्ट राइट गर्दन को टर्न करते हुए खाली करना और भरना है। मोड़ते समय खाली करना है, वापस आते समय श्वास को भरना है, जिस दिशा में जा रहे हो उधर खाली करना है, वापस आ रहे हो तो भरना है, ऐसी क्रिया करना है। अब नेक्स्ट इसमें नेक को रोटेट करना है, गर्दन को घुमाना है, हर बार मुखासन लगाना है, लगा करके गर्दन यहां से ऊपर जाएगी, सेंटर तक आएगी, श्वास को भरना। जब गर्दन ऐसे उठ करके रोटेट में नीचे जाएगी, श्वास को खाली करना, यहां तक भरना, यहां खाली करना, यहां तक भरना, फिर खाली करना। चक्कर आने की स्थिति आंख बंद करके करना, आंख बंद करके ध्यान पूर्ण श्वास लंबा भरते जाओ और गुनगुनाते जाओ और करते जाओ, और क्या है। कोई जल्दीबाजी नहीं, एकदम धीरे धीरे लंबे श्वास के साथ यह क्रिया करनी है। कैसे? यहां से शुरू करो श्वास को भरना और यहां तक पहुंचो। कैसे? पूरा भरो, फिर इधर खाली करना शुरू करो। यहां से खाली करना शुरू किया और यहां आते ही होल्ड करके पूरा खाली करो। पूरा आधा राउंड में भरना है, उठाते हुए आधा राउंड में कंप्लीट करना है, खाली करते हुए। एक श्वास भरना और खाली करना, एक चक्कर लगाना। गर्दन का एक राउंड, एक श्वास, श्वास प्रवास, भरना खाली करना, भरना खाली। मैं एक पॉइंट को क्लियर कर रहा हूं, एक पॉइंट को नर्सरी LKG वाले बच्चे को जैसे समझाया जाता है वैसे समझाने का प्रयास कर रहा हूं। इसका लाभ अपने को सबको ऐसे है कि हम जो भी क्रिया करें वो एकदम
कंप्लीट राइट मेथड के साथ करें। हमें उसका कंप्लीट बेनिफिट होना चाहिए। बेनिफिट होता है लेकिन अपन सही नहीं करते तो उसका कम ज्यादा। अपन परफेक्ट करें, एकदम पूरा लाभ मिलना चाहिए। ऐसे नहीं, नो नहीं करना, ऐसे करना है। डगर है मुश्किल कठिन सफर है मगर मुसाफिर डगर है मुश्किल कठिन सफर है मगर मुसाफिर जगह नहीं है। जो सोएगा बस वही खोएगा, जो सोएगा बस वही खोएगा, ये बात उसको ऐसे। अब लगेंगे फल जब किसी वृक्ष में, वो पेड़ इस पॉइंट को, इसको दबाओ। देखो दर्द होगा यहां, इस जॉइंट के नीचे का पॉइंट, ऐसे इस जॉइंट के नीचे का पॉइंट, ऐसे झुक जाएंगे सतह दोनों पॉइंट ऐसे। फिर ऐसे किसको, यहां से गर्दन, गर्दन से लेकर के यहां इस एरिया को ऐसे। ऐसे यहां पूरा ये यहां से लेकर के इस एरिया तक ऐसे स्ट्रेच करो, ऐसे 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 जो खानदानी ऐसे। मिजाज रखते हैं अपना, जो खानदानी तुम्हारी दौलत नई नई है। जो सत बार पाठ कर कोई छूटे बंदी महाशुक होई। एक प्राणायाम की क्रिया, एक हनुमान चालीसा, लेकिन एक क्रिया को भी हम 7 बार कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। उसका लाभ और बढ़ेगा। हमारे शरीर को हम हर क्रिया से लाभान्वित करना चाहते, लाभ पहुंचाना चाहते हैं। हम किसको, एक प्राणायाम भी, अरे प्राणायाम करने के तरीके बहुत हैं,
लेकिन प्राण तो एक ही है, प्राण अलग अलग नहीं, प्राण शक्ति अलग अलग, प्राण शक्ति एक ही, लेकिन हम कैसे कैसे करते हैं वो अलग अलग तरीके। उससे क्या होता है, हमें लाभ ज्यादा मिलता है। लेकिन जैसे आज हमने प्राणायाम पूर्ण सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस की प्रॉब्लम को क्योर करने का प्रयास किया, लंग्स को पूरा खोले, क्योंकि ये जब सारा सिस्टम खुलेगा ना तो यहाँ लंग्स में फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ेगी, स्पेस बढ़ेगा, स्पेस। ये जकड़ा हुआ है बेचारा, ये सिकुड़ा हुआ है, सिकुड़ा हुआ, तो इसकी जकड़न, इसकी अकड़न, इसका सिकुड़न कैसे खोलेंगे? ये सब पूरा इस एरिया को, पूरा एरिया को, पूरा प्राणायाम पूर्ण, एक एक सेल खुल जाएगा। जो जकड़न है यहाँ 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 यहाँ, पूरा एरिया स्टिफ हो जाता है, एकदम स्टिफ हो जाता है, जकड़ जाता है। अरे मेरे को तो यहाँ से पकड़ लिया, यहाँ से पकड़ लिया, वाह, अरे किसने पकड़ा, अरे तेरे तो दोष हो गया, तेरे तो भूत आ गया, तेरे तो उसका दोष, अरे कुछ नहीं, नाम से खत्म हो जाता है। आप चिंता मत करो, ये क्रिया करो, है? सोच समझ ले रे मन मूर्ख, है ना? आखिर में पछताएगा। क्या लेकर तू जाएगा, क्या लेकर तू आया जग में, क्या लेकर तू जाएगा। करो ये क्रिया, ये सब क्रिया करोगे ना तो निश्चिंत हो जाओ, निश्चिंत हो जाओ। जैसे महाराज कहते हैं ना, तुलसीदास जी महाराज, हमारे हनुमान चालीसा बोलता है, आपन तेज समारो आपे, तीनों लोग हाकिते कापे। आपन तेज समारो आपे, तीनों लोग हाकते कापे। अपने आप ही सारे सद्कार्य संचालित होने लगेंगे सब। अरे अच्छा ही अच्छा हो रहा है, तीनों लोग हाकते, भूत पिशाच निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे, भूत पिशाच निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे। नासे रोग हरे सब पीरा, नासे रोग हरे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत बीरा, जपत निरंतर हनुमत बीरा। संकट ते हनुमान जी छुड़ावे, मन कर्म वचन ध्यान जो लावे, मन कर्म वचन ध्यान जो लावे। करते रहो, सब पर राम तपस्वी राजा, तीर के काज सब तुम साजा, और मनोरथ जो कोई लावे, सोई अमित जीवन फल पावे, सोई अमित जीवन फल पावे। और मनोरथ जो कोई लावे,
तुम्हारे जो तुम्हारे मन में है मनोरथ सारे अमित जीवन फल, सो ही अमित जीवन फल। प्राणायाम पूर्ण दीर्घ श्वसन क्रियाओं के साथ अपने आप में लगा दो, स्वयं में समा जाओ, खुद में समा जाओ, अपने आप में खो जाओ। खुद को खुद में खोना है, बाहर कहीं नहीं जाना है, कुछ नहीं है। जो कुछ आपके अंदर है वह सब कुछ है। यह भाव सागर है आनंद का। इसकी गहराई में झांक करके तो देखो, अंदर से अपने आप को टच करके तो देखो, आनंद का अंबार फटेगा। आपके जीवन को आनंद से एकदम लबालब कर देगा। यह है आनंद। आपा दापी और भार दौड़ भाग में देख श्वसन क्रिया धैर्य, सहजता, सरलता, आनंद भावपूर्ण लंबे श्वास भरो और हनुमान चालीसा को जाप करते हुए खाली करो। आपके सारे मनोरथ पूर्ण हो जाएंगे, आपके सारे रोगों से निवारण हो जाएगा। बहुत अच्छा लगा आज, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। परमपिता परमेश्वर आपको हमेशा ऐसे ही उत्साहित ऊर्जावान रखे और ऐसी शक्तियों के साथ, उत्साह के साथ कल प्रातः काल में फिर करते हैं मुलाकात। सेशन कैसे खेलते खेलते आनंद के साथ संपन्न हो जाता, पता ही नहीं लगता। हमारा 24 घंटा ऐसे बीत जाता है। तो बजे से लगे हुए रात की कब 10 बजेगी पता ही नहीं लगेगा। ये दिन चुटकियों में, रात और दिन चुटकियों में, पता ही नहीं लगा। खेलते खेलते बस जीवन को ऐसे तो जीना है और जाना है, और करना क्या है, आनंदित रहो। सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ओ पापी मन कर ले भजन, शांति शांति मौका मिला है तो कर ले जतन। श्री गुरुवे श्री परमात्मने नमः है। जय हो आपकी बहुत। आपका सारा जीवन आनंद मंगलमय हो। आपकी और आपके संपूर्ण परिवार की जय हो, जय हो। यही प्रभु से प्रार्थना है हमारी, और ये प्रभु को हमारा आत्म निवेदन पूर्ण प्रार्थना स्वीकार हो। जय हो।